ये देखो पवारी बाबा आ चुका हूँ मैं। ये पवारी बाबा देखो इधर पूजा पाठ किया है जो प्रसाद है। ये देखो समुंदर है। ये पवारी बाबा मंदिर है। ये मंदिर है। मंदिर आप पास से दिखाता हूँ। ये देखो गाइस, आप लोग के लिए मैं वीडियो बना के इधर वीडियो बनाने के लिए मैं आया हूँ।